हेलो एवरीवन, आज फिर हम एक बार चिड़िया के लिए घर बनाते हैं ऑयल की खाली कैन पर। मैंने एक कैन को ग्रीन और येलो कलर से कलर कर लिया है। उसके बाद हम तीखे नाइफ से या फिर नाइफ को गरम करके गेट काट लेंगे कुछ इस तरह से। आगे दोनों साइड खिड़की दी है और आगे मैंने गेट दिया है। आगे का पोर्शन मैंने अलग से नहीं हटाया है क्योंकि इस पे मैं एक प्लेट में चिड़िया के लिए दाना रखने वाली हूँ। और जो साइड की खिड़की है उस पर मैंने एक खाली वेस्ट बाउल चिपका दिया है पानी के लिए। अब बैटरी कंपाउंड की हेल्प से थोड़ा सा मैं साइड में डेकोरेशन भी कर दूँगी, जिससे कि हमारा जो चिड़िया के लिए घर बनाया है वो थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। हमारे पास कुछ आर्टिफिशियल ग्रासेस होती है, लीव्स होती है, घर में मिल जाती है, नहीं हो तो हम मार्केट से इजीली अवेलेबल है ला सकते हैं। इस पैकिंग में इस तरह की ग्रास आती है, वो मैंने बैटरी कंपाउंड के हेल्प से स्टिक कर दी है। आप साइड में देख रहे होंगे नीचे मैंने एक कैन पर 2 डंडे की भी हेल्प ली है। बैटरी कंपाउंड को अगर हम घासलेट के साथ थोड़ा सा यूज़ करते हैं कैरोसिन के साथ, तो वो एज अ ऑयल पेंट काम करता है। तो मैंने एक कैन पर ब्लैक ऑयल पेंट टाइप लुक दिया है और ऊपर से गोल्डन स्प्रे से थोड़ा सा उसको डेकोरेट करा है। थोड़ा हम गोल्डन स्प्रे लेकर यूज़ कर उसको अच्छे से हिलाकर और चारों तरफ स्प्रे कर देंगे। इस तरह से हमारा चारों तरफ स्प्रे हो गया है। ऑयल कैन में ऑलरेडी हैंडल्स होते हैं कैन को लटकाने के लिए, तो इसको हम इजीली कहीं पर भी हैंग कर सकते हैं। मैंने कुछ आर्टिफिशियल ओरिजिनल पेड़ के जो टहनियाँ टूटी हुई रहती हैं उनको भी मैं कलेक्ट कर लेती हूँ और उन्हीं टहनियों को बैटरी कंपाउंड की हेल्प से साइड में स्टिक कर दूँगी, तो थोड़ा सा पीस अट्रैक्टिव लगता है। कहीं पे भी हम इसको अच्छी जगह टांग सकते हैं। ये कुछ लीव्स का डेकोरेशन किया है। सभी कुछ बैटरी कंपाउंड के हेल्प से चिपका रही हूँ मैं। थोड़ा सा ऑयल पेंट जहाँ जहाँ हमारा अलग कलर दिख रहा है हम मिक्स कर देंगे कलर के साथ, और ये हमारे सुंदर सा